नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है योगेश कुमार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नोएडा टीवी। तो मैं आज आपको दोस्तों बताऊंगा व्हाट इज़ 3D साउंड। 3D साउंड एक ऐसी साउंड होती है जिससे कि हमको ऐसा लगता है कि जैसे कि वो जो हो रहा है बिल्कुल हमारे पास हो रहा है। तो देखिए, देखते हैं अच्छा सा 3D साउंड। ये यूट्यूब पर ऐड आ गया है तो इसको हम बंद करेंगे। पहले स्किप किया। ये लेजी बॉय प्रोडक्शन है। ये कह रहे हैं पहले हमको हेडफोन लगा के फिर सुनिए। Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. तो दोस्तों आपने जैसे सुना तो ऐसा लगा जैसे कि ये बिल्कुल हमारे पास में ही बन रहा हो दोबारा से गाना, पर ऐसा नहीं था। मैं आपको इसके थोड़े से इफेक्ट्स दिखाता हूँ। अगर आप ईयरफोन लगाएंगे तो ये काफ़ी अच्छा सुनाई देगा आपको। तो दोस्तों ये वीडियो खत्म हो गई है, बस आज के लिए इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।